मध्य प्रदेश में 10 मासूम और राजस्थान में 3 मासूमों की मौत हो गई। बच्चे मरते रहते हैं, बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी घटनाएं होती रहती हैं। ये 2 साल से भी कम उम्र थी इनकी। इन्होंने खांसी की दवा पी, उस दवा में दरअसल जहर था, पर कोई ये मानने को ही तैयार नहीं। मौत हुई, मध्य प्रदेश सरकार कहती है नहीं दवाई में कोई गड़बड़ी नहीं। सुर में सुर मिलाती है राजस्थान की सरकार कि नहीं, ऑल इज वेल। चेक किया गया तो उसके अंदर एक पदार्थ जो 0.1% होना चाहिए वो 48% था। पेंट में, सॉल्वेंट में जो चीज इस्तेमाल होती है जिससे बड़ा मीठा मीठा और गाढ़ा गाढ़ा हो जाता है कफ सिरप कि बच्चा आराम से पी ले, आधा जहर आधी दवाई। पर किसी को ये बात समझ में नहीं आई, कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं। राजस्थान के स्वास्थ्य मंत्री, अभी पूरा परिचय में सबका देने वाला हूँ, वो कह रहे हैं हम तो 10 सालों से 15 सालों से पूरा चेक कर रहे हैं। 2-4 बार 10 बार कोई दिक्कत आ गई तो बात का बतंगड़ क्यों बनाया जा रहा है? बच्चे मर जाएं, माँ बाप बिलखते रहें, भविष्य अंधकार में हो जाए। हम ना गुनहगार को पकड़ेंगे, कूली पर टांगना तो दूर की बात है, और जिम्मेदारी कोई लेगा नहीं। सरकारों का काम कोई जिम्मेदारी लेना थोड़ा होता है। और वो राजनाथ सिंह ठीक कह रहे हैं, एनडीए सरकार है, यहाँ पर कोई जिम्मेदारी लेकर इस्तीफा नहीं देता।